पावरफुल 21V कॉर्डलेस ड्रिल, ड्रिलिंग, ड्राइविंग सब कुछ एक ही टूल में। तो आपने ये क्लच की आवाज़ सुनी, इसको हम फिर से करके देखते हैं। अगर मैं इस मशीन को चलाना भी चाह रहा हूँ तब भी क्लच जो है वो इस मशीन को चलने नहीं दे रहा, क्योंकि इसके टॉर्क को जब हमने सेट कर दिया इस पॉइंट के लिए तो इसके बाद ये स्क्रू और डीप नहीं जाएगा। तो ये है सबसे बड़ा डिफरेंस कॉर्डलेस और कॉर्डेड मशीन का।